हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सब। दोस्तों, सर्दियों के मौसम में अक्सर छाती में बलगम जमा हो जाता है, जिसके वजह से सांस लेने में बहुत ही ज्यादा दिक्कत होती है और खांसने पर थोड़ा ही बलगम निकलता है, छाती से घर घर की आवाज आती है, साथ ही दम घुटने जैसा लगता है। और राइट साइड पे लेटने से अगर पेशेंट को आराम मिलता है, उस कंडीशन में एंटिमटाट 30 बहुत ही इफेक्टिव मेडिसिन है। इस मेडिसिन के यूज से छाती का बलगम बिल्कुल ढीला होके बाहर निकल जाता है। ये एक तरह का कफ एक्सपेक्टोरेंट भी है। दोस्तों, अगर ये इन्फॉर्मेशन अच्छी लगी हो तो ज्यादा से ज्यादा लोगों तक शेयर करें और मेरे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो जरूर सब्सक्राइब करें। थैंक यू दोस्तों।